Hello students, so today we are here to discuss the determinants of individual demand. Determinants of individual demand. In our first video we had discussed what was the demand and we had discussed in summary the determinants of demand. Today we will discuss, I will explain the in detail the determinants of demand. So the first determinant of demand of individual demand is PX. So PX here means on price of the good, on price of the good. So what is the impact of on price of the good on demand of any good? Suppose we here it is an apple. The price is PX. So when price X increases, this sign means increases, the demand of the X means apple would decrease. That means when price rise, demand falls. And when price of that goods falls, demand of X rises. Thus, we conclude that price of a good, that means on price of the goods and its quantity demanded, have inverse relationship. Whenever price of apple rises, we will buy less. And it is law of demand. It is applicable on each and every good and each and every person of the universe. जब किसी चीज की कीमत घटती है तो लोग उसको ज्यादा खरीदते हैं और जब बढ़ती है तो उसको कम खरीदते हैं. So PX और DX में इनवर्स रिलेशनशिप होती है. तो अगर हम इसको एक टेबल से समझे, सपोज इट इज अ टेबल, दिस इज प्राइस एंड दिस इज डिमांड ऑफ X. सपोज प्राइस इज 1 एंड वी आर रेडी टू बाई 4. If price becomes 4, we will buy less. So this schedule is individual demand schedule. This table, as we know in economics, every table is known as schedule. So this is individual demand schedule. Now on the basis of this schedule, we will draw diagram of relation between diagram showing relation between PX and demand of good X. This is a diagram. Here we will write quantity and here we will write price. Here 1, 2, 3, 4. When price was 1, the demand of the good was 4. When price is 4, demand is 1. So in this way, we got the demand curve. This is demand curve. Thus, here we can say that demand curve is characteristics, demand curve slopes downward from left to right. And it is because there is inverse relationship. When our price is increasing, the demand is falling. So this is the first determinant of individual demand. Then the second determinant is PR. PR means price of related goods. Now related goods can be of two types. दो तरह के goods हो सकते हैं, एक complementary goods और दूसरे substitute goods. जैसे हम कहें P and
बिस्किट, या हम कहें ब्रेड एंड बटर, जो दो गुड्स एक साथ कंज्यूम किए जाते हैं, इस तरह के गुड्स कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स होते हैं। और अगर हम ये कहें टी एंड कॉफी, सच गुड्स आर नोन एज सब्स्टिट्यूट गुड्स। द गुड्स विच कैन रिप्लेस ईच अदर आर नोन एज सब्स्टिट्यूट गुड्स, विच आर यूज विद ईच अदर देन दे आर नोन एज कॉम्प्लीमेंट गुड्स। लेकिन हम यहां पर इस चैप्टर में सब्स्टिट्यूट गुड्स और कॉम्प्लीमेंट गुड्स की डेफिनेशन इस तरह से नहीं समझेंगे, हम समझेंगे प्राइस के साथ। कैसे कि ब्रेड एंड बटर, ब्रेड के प्राइस पी एक्स है, डिमांड डी एक्स है, बटर के प्राइस पी वाई है और डिमांड डी वाई है। हमें ब्रेड पर असर देखना है, किसकी वजह से, बटर की वजह से। तो हम यहां पर डी वाई को नहीं कंसीडर करेंगे, हम यहां पर पी एक्स को भी कंसीडर नहीं करेंगे, क्योंकि जब हम पी एक्स के अलावा, वेन एवर वी आर टॉकिंग अबाउट द फैक्टर्स अदर देन ऑन प्राइस ऑफ द गुड्स, देन वी डू नॉट कंसीडर द प्राइस ऑफ दैट गुड, ऑन प्राइस को नहीं लेंगे, दैट मीन्स पी एक्स विल रिमेन कॉन्स्टेंट। सो पी एक्स का कोई जिक्र नहीं है, प्राइस यहां पर हमारे ब्रेड के प्राइस ना कम हुए ना ज्यादा हुए, दे आर कॉन्स्टेंट। प्राइस चेंज किसका हुआ, प्राइस चेंज हुआ बटर का। तो हमें देखना है कि बटर के यानी किसी और गुड के प्राइस चेंज होने से एक्स पर क्या असर हुआ, किसी दूसरे की वजह से हम पर क्या असर हुआ। इसी तरह ब्रेड के प्राइस की वजह से, बटर के प्राइस की वजह से ब्रेड पर क्या असर हुआ। तो अभी हम देखेंगे, अगर बटर महंगा हुआ, क्योंकि बटर और ब्रेड साथ में खाए जाते हैं, अगर बटर महंगा हुआ तो लोग ब्रेड को भी कम खरीदेंगे, और अगर बटर सस्ता हुआ तो लोग ब्रेड को भी ज्यादा खरीदेंगे। इस तरह से हम देख रहे हैं कि कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में अपोजिट डायरेक्शन में है, तो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में इनवर्स रिलेशनशिप होती है। अब बात करते हैं सब्स्टिट्यूट गुड्स की, जैसे टी और कॉफी। अगर कॉफी के प्राइस पी वाई और डिमांड देखनी है हमें, इसलिए कॉफी अगर महंगी हो जाती है तो लोग उसकी बजाय चाय को कंज्यूम करना शुरू कर देंगे, तो चाय की डिमांड इंक्रीज हो जाएगी। और कॉफी अगर सस्ती हो गई तो जो चाय पीते थे लोग वो भी कहां चले जाएंगे, कॉफी में, तो चाय की डिमांड कम हो जाएगी। इस तरह से एरो एक ही डायरेक्शन में है, तो इन दोनों गुड्स में जो रिलेशन होती है उसको कहते हैं पॉजिटिव रिलेशन, या कहिए डायरेक्ट रिलेशन। सो इन दिस वे वी कंक्लूड दैट इन केस ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स द इंपैक्ट ऑफ रिलेटेड प्राइस, दैट मीन्स प्राइस ऑफ अदर गुड्स, हैव इनवर्स रिलेशनशिप, एंड इन केस ऑफ सब्स्टिट्यूट गुड्स वी हैव पॉजिटिव रिलेशनशिप, और यू कैन से डायरेक्ट रिलेशनशिप। इस तरह से हमने दो डिटरमिनेंट्स पढ़ लिए हैं। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे अगला डिटरमिनेंट, इनकम।